तो आज की वीडियो में आपको दिखाते हैं एक अति दुर्लभ जड़ी बूटी। हाँ, मैंने इस पे तमाम वीडियो बनाया हुआ है और चूंकि ये खुश्क जगह पे होती है और बहुत गर्म प्रजाति की होती है, आयुर्वेद में इसका महत्व बहुत ज़्यादा है क्योंकि ये कम से कम 15 तरह की बीमारियों पे काम करती है। बस इसकी दवा बनाना और इसका प्रयोग करना बहुत मुश्किल है। जी हाँ, क्योंकि सिर्फ ये कांटों भरी जड़ी बूटी है। आइए आगे वीडियो में आपको दिखाते हैं कि सांस से जुड़ी परेशानी, दमा, अस्थमा, सर दर्द, सर्दी में होने वाले पित्त और कफ दोष कैसे इस जड़ी बूटी से ख़त्म हो जाते हैं। जी हाँ, दूर नहीं होते, ख़त्म हो जाते हैं। और चूँकि मैं आपको दिखाना भी चाहता हूँ कि मैं किस तरह से आपको प्योर चीज़ प्रोवाइड कराता हूँ। देखिए, बी पेशेंस के साथ और आगे फिर दिखाते हैं आप। कांटों भरी जड़ी बूटी है दोस्तों ये। जी हाँ, और इसके फूल नीले होते हैं। 3 प्रजातियां इनमें होती है। और चूँकि मैं आज किसानों से ये पौधा उखाड़ कर मंगवाया हूँ, इसकी दवा तैयार कर रहा हूँ। ये इसके फल हैं जो आप हरे हरे फल देख रहे हैं। पकने के बाद ये इसका रंग पीला हो जाता है, तो इसको नीली कटेरी कहा जाता है। नीली कटेरी या कंडकारी, इसके कई उपयोग और फायदे होते हैं। दुर्लभ जड़ी बूटी है। कटेरी एक शक्तिशाली जड़ी बूटी है और इसका इस्तेमाल आयुर्वेदिक दवाओं में किया जाता है। चलिए इसके फ़ायदे की बात कर लेते हैं, वीडियो बड़ा हो जाएगा। कटेरी के पत्तियों का काढ़ा पीने से अस्थमा, सांस फूल रही हो, उसमें आराम मिलता है। कटेरी के अर्क को दूध या पानी में मिलाकर भी सेवन किया जा सकता है। कटेरी का इस्तेमाल माइग्रेन और सर दर्द में भी फ़ायदेमंद होता है। इसके ये फल होते हैं और ये फल, इसमें महीन महीन बीज होते हैं। जी हाँ, ये फल भी काफ़ी गर्म होते हैं। शरीर से अगर कफ को बाहर निकालना हो तो इस फल के काढ़ा बनाकर पिलाएं। अस्थमा के साथ साथ बलगम बाहर आएगा। जी हाँ, पर ध्यान रखें कि अगर मरीज़ काफ़ी कमज़ोर हो तो उसको अल्टरनेट दें, लगातार ना दें। एक दिन में एक फल का इस्तेमाल कराएं। कटेरी का इस्तेमाल बवासीर से जुड़े दर्द में भी किया जाता है। कटेरी का इस्तेमाल गठिया में दर्द और सूजन कम करने के लिए भी किया जाता है। कटेरी का इस्तेमाल खांसी का इलाज करने के लिए भी किया जाता है। इसके कुछ और भी फ़ायदे हैं। कटेरी का इस्तेमाल रूसी और दरुनक रोग से छुटकारा पाने में किया जाता है। कटेरी का इस्तेमाल आँखों की बीमारी में फ़ायदेमंद होता है और कटेरी का इस्तेमाल दांत दर्द में भी फ़ायदा देता है। या कंडकारी का प्रयोग खूनी बवासीर में सहायक होता है। गठिया में दर्द और सूजन को कम करने के लिए कटेरी का पेस्ट जोड़ों पर लगाया जाता है। जड़ और बीज, अस्थमा, खांसी और सीने में दर्द होने पर कटेरी को एक पेक्टोरेंट के रूप में उपयोग किया जाता है। खांसी का इलाज करने के लिए कटेरी की जड़ का काढ़ा शहद के साथ दिया जाता है। तो दोस्तों, इस तरह से इसके प्रयोग तो बहुत हैं। चलिए आप देख लीजिए, क्योंकि मैं पता है आपको कि हर तरह के मर्ज़ की दवा भी प्रोवाइड कराता हूँ, है ना। इसके लिए आपको ऑर्डर पहले देना होता है, पैसे पहले देने होते हैं। नेक्स्ट डे में आपको बाई कोरियर दवा कर दी जाती है। अब ये बहुत ही दुर्लभ जड़ी बूटी है और इसकी दवा तैयार करना बहुत मुश्किल होता है। आप देख रहे हैं वीडियो में। जी हाँ, क्योंकि आदमी घायल भी होता है और भी तरह की परेशानी होती है। तो अस्थमा, खांसी, सर दर्द, पेट से जुड़े विकार, गंजेपन की शिकायत, इन सब में ये काम करता है। इसी तरह से हर एक वो मर्ज़ जिससे आप परेशान हो चुके हैं और आप एलोपैथ में दिखा दिखा के परेशान हो गए हैं, तो ज़रूर दिए गए नंबर पर संपर्क करें। रोज़ाना 10:30 से लेकर 12:30 बजे तक आप मुफ्त सलाह भी ले सकते हैं और अगर ट्रीटमेंट की ज़रूरत हो तो वो भी प्रोवाइड होगी।